ready for some word fun? आज हम शुरू करेंगे लेटर ई से। ई का क्या साउंड आता है? ए। मुंह को फ्लैट करके काइंड ऑफ बिठाएं। ए, ई, एग, ए। आप बोले ई, एग, ए। आप अंडे खाते हैं? मुझे तो बहुत पसंद है। I like to eat fried eggs. मुझे फ्राई अंडे खाने का शौक है। आप बोले I like to eat fried eggs. E, elephant. Eh. E, elephant. Eh. Elephants have big trunks. क्या होती हैं एलिफेंट्स के पास? वो बड़ी ट्रंक्स, जिनसे वो जिनसे वो पानी पीते हैं और लड़ते हैं, राइट? एलिफेंट्स हैव बिग ट्रंक्स। ई, engine. Eh. E, engine. Eh. इंजन क्या होती है? इंजन वो एक चीज होती है, पूरी एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड सी चीज होती है जो गाड़ी के अंदर होती है या ट्रेन के अंदर होती है या कोई भी मूविंग चीज के अंदर होती है, राइट? तो अगर आप मैकेनिक हैं तो आप क्या करते हैं? आप गाड़ी के इंजन फिक्स करते हैं। माई फादर कैन फिक्स कार इंजन्स। आप ये कह सकते हैं, माई फादर कैन फिक्स कार इंजन्स। मेरे अब्बू गाड़ी के इंजन ठीक कर सकते हैं। माई फादर can fix car engines.